हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आपके चैनल पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी एप्लीकेशन लाया हूँ, जिस एप्लीकेशन को आप यूज़ करके बहुत खुश होंगे। और उस एप्लीकेशन में आप एक से एक रिंगटोन, एक से एक वॉलपेपर लगा पाएंगे। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूँ और इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि हम उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करें। उसको डाउनलोड करना बहुत सिंपल है और वो बहुत अच्छी एप्लीकेशन भी है, जिसमें आपको वॉलपेपर, रिंगटोन्स और कॉलर रिंगटोन्स और हर तरीके की रिंगटोन्स मिल जाएंगी। और आपको वॉलपेपर भी नेचर, डांस एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब मिल जाएंगे। तो उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए बहुत आसान है। आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर एक ऐप का नाम सर्च करना है, जिसका ऐप का नाम है ज़ेज। ये बहुत अच्छी ऐप है। इस ऐप को भी मैं यूज़ करता हूँ। उस पर रिंगटोन्स, वॉलपेपर, वीडियो बैकग्राउंड सब हैं। 100 मिलियन इसके डाउनलोड्स भी हैं, बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं अब इस ऐप को डाउनलोड कर लेता हूँ। तो इतनी ये डाउनलोड हो रही है, तो मैं ज़रा वीडियो को पॉज कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये डाउनलोड हो चुकी है और अब ये इंस्टॉल हो रही है। इंस्टॉल होने का इसकी वेट करते हैं हम, और फिर इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि हम इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। इसके अंदर के वॉलपेपर्स कैसे हैं, रिंगटोन्स कैसे हैं। रिंगटोन्स जैसी आपको चाहिए वैसी मिल जाएगी। वॉलपेपर भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे और बिल्कुल क्लियरिटी में मिलेंगे। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, तो मैं आगे भी आपको ऐसे बताऊंगा कि आगे क्या करना है। तो ये लगभग इंस्टॉल हो गया है। तो अब मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करते ही इसके सामने थोड़ी सी लोडिंग होगी, क्योंकि ये नेट से चलता है। और ये देखो, वॉलपेपर और अब आपको वॉलपेपर्स देखने हैं। ये देखो वॉलपेपर, ये एक से एक वॉलपेपर यहाँ पर आ जाते हैं। ये थोड़ा नेट से चलता है और मेरा नेट थोड़ा स्लो चल रहा है। और कैटेगरीज में आपको जैसे चाहिए वैसे मिल जाएंगे। एनिमल्स, एनिमे, बॉलीवुड लोगोस, कार, व्हीकल्स, फनी, हॉलीडेज, न्यूज़, पॉलिटिकल्स, जैसे आपको चाहिए टेक्नोलॉजी वैसे मिल जाएंगे। और पबजी, लव, जोकर, आयरन मैन, थॉर, KGF, एवेंजर्स, जैसे भी आपको चाहिए। जैसे मैं पबजी पर क्लिक करता हूँ, यहाँ सब पबजी के वॉलपेपर्स आ जाएंगे। ये देखो, पबजी के वॉलपेपर्स आ गए हैं। ये बहुत अच्छी ऐप है। इस ऐप को डाउनलोड करो और इस ऐप को यूज़ करो, बहुत अच्छी है। और अगर आपको उसको वॉलपेपर को डाउनलोड करना है, तो आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं और सेट भी यहीं कर सकते हो। तो मैं आपको जैसे कि एक वॉलपेपर सेट करके दिखाता हूँ। तो मैं ये वाला वॉलपेपर ले रहा हूँ। आप इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, और मुझे कस्टमाइज़ नहीं करना है, तो मैं यहाँ पर सेट पर क्लिक करूँगा और सेट वॉलपेपर पर क्लिक कर दूँगा। तो ये वॉलपेपर सेट हो जाएगा मेरा, और ये नेट से चलेगा। ये वॉलपेपर अपडेटेड। और अगर आप इस वॉलपेपर को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ 3 डॉट के आइकन पर क्लिक करके ये देखो, 3 डॉट पर क्लिक करके डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। डाउनलोड पर क्लिक करके आइटम डाउनलोडेड लिखा हुआ आ जाएगा। और दोस्तों, तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे जल्दी आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।